So guys, am I audible to everyone? Okay, Vishal and Ayush. Okay, good. So guys, we are meeting after a long time, right? So I hope all of you are doing well. All of you are good. Because I think the third wave of COVID has started, okay, at some places. So I hope all of you are taking care of yourself and your family also, all right? So are you good? Okay, nice. Okay. Okay, so can you please tell me which lesson we were studying in the last lecture? Okay. So I hope Vishal is fine right now, okay? So in rainy season, viral fever is a common thing, okay? Okay, so can anybody tell me, do you remember anything what we studied in the last lecture? Okay, 5 year plans. Yes, we already completed 5 year plans, okay? Just wait a minute. I will just share my screen till that. Just wait. Okay, so tell me if screen is visible or not. I'm presenting. Okay, so can you see the screen? Okay, fine. So here is our textbook, right? So here we started our 5 year plans. We completed 9 5 year plans, right? 5th, 7th, okay, say 8th, 9th, 5 year plan. After that, we studied nationalization of banks. What was the background behind it? What is the nationalization bank actually? And we also studied in which rule, okay? In which, who was the prime minister at that time? We studied that. Also, which were the banks that were nationalized, okay, in 1969, okay? So these are the banks. After that, we studied about 20-point program. Who started that 20-point program? What was the major objective behind this 20-point programs? Which programs or objectives were in that? They are enlisted over here. We studied that. Then we started issues of workers. Okay. We started the issue of workers because at that time, there were many people who were working in the textile mills, okay, in Mumbai, okay, and other places. So basically Mumbai has a humid atmosphere, right? So humid atmosphere mein kya hota hai, ye jo milling ka business hai, okay, textile milling, ye simple ho jata hai. So us waqt Mumbai mein bahut jyada milling thi, okay, mills thi, textile mill. Wahan par kya hota tha,
कापड़ बनता था, कपड़ा, राइट? सो वी स्टार्टेड इट, वी स्टडीड इट दैट इन 1980s इंक्रीजिंग अनरेस्ट अमंग द वर्कर्स वाज ड्यू टू व्हाई द वर्कर्स वी आर नॉट हैप्पी विद द कंपनीज विद द मिल्स, व्हाट वाज द प्रॉब्लम फॉर देम. वी स्टडीड अबाउट दैट. We also studied that Mahatma Phule, Jyotirao Phule associated with Narayan Meghaji Lokhande's effort resulted in weekly Sunday holiday for the mill workers from 1st January 1882. मतलब जो मिल वर्कर थे, ये जो छुट्टी की प्रथा है ना हमारे पास, संडे को छुट्टी होती है, ये भी कब शुरू हुई थी? 1882 में. ओके, वो किसने शुरू की, किनके प्रयास से वो शुरू हो पाई? तो महात्मा ज्योतिराव फुले के एक एसोसिएट थे नारायण मेघाजी लोखंडे, उन्होंने एफर्ट किया, उन्होंने अपना गवर्नमेंट को बताया कि ऐसा ऐसा चाहिए लोगों को, तो गवर्नमेंट में गवर्नमेंट अप्रूव्ड अ डे लीव ऑन संडे. ओके, संडे हॉलीडे फॉर मिल वर्कर्स फ्रॉम 1st January 1882. सो गाइज, आई थिंक वी हैव सीन अप टू नाउ, राइट? हेलो, आई एम ऑडिबल? यस, सो कैन आई टेक नेक्स्ट टॉपिक नाउ? आर यू रेडी? ओके आयुष, विशाल. ओके गाइस, सी हियर, in Diwali of 1890, I think this is also covered, that in 1981 workers were expecting that we will get 20% bonus from the company. But what happened, there was one Mazdoor Sangh, Rashtriya Mill Mazdoor Sangh. Okay, to Mill Mazdoor Sangh ne kya kiya, unhone negotiate kiya kisse, company walon se, aur mazdooron ko bina bataye unhone kaha ki yes, company jo hai वो 8 से 17% तक बोनस, परसेंट तक बोनस दे सकती. सो दे डिड नॉट कंसिडर्ड वर्कर, ओके, और दे डिड नॉट टेक एनी व्हाट वी कैन से ओपिनियन फ्रॉम द वर्कर्स दैट आर यू रेडी फॉर दिस और नॉट. ओके, सो द कट इन बोनस प्रूव टू द कॉज ऑफ अनरेस्ट. सो बिकॉज ऑफ दैट व्हाट हैपेंड, वर्कर्स स्टार्टेड टू स्ट्राइक. ओके, अनरेस्ट हैपेंड इन द वर्कर्स. Some workers went to Datta Samant. So Datta Samant is one of the leader. Okay. So some workers went to him and said to him that, would you please lead our strike or our, what we can say, movement. Okay. To increase our bonus. Okay. So Datta Samant agreed on it. They accepted the leadership of that. And workers of 65 mills come together. And they went on strike with Datta Samant. On 18th January 1982, 2.5 lakh workers, okay, almost 2.5 lakh workers went on strike. Girgaon mill stopped running because it seems, okay, making it seems like Mumbai's heart stopped throbbing. It means this Girgaon mill was one of the biggest mill, okay, or a major hub for the mills. So it was 24/7 working, okay. So once it is stopped, then it seems like that total Mumbai, heart of the Mumbai has stopped. Okay, so the chief minister of Maharashtra at that time was Barrister A.R. Antule. Okay, so he set up a committee to solve this issue. Okay, because workers wanted to get their bonus as a 20% bonus. Later, Bapu Saheb Bhosle became chief minister of Maharashtra state. See here. B.R. Antule set up a committee to solve this issue of workers. But after that, I think he resigned. And then Baba Saheb Bhosle became the prime chief minister of Maharashtra state. He insisted that as per law, he would talk only to Rashtriya Mill Mazdoor Sangh. Okay. So, jo workers, Datta Saman jo the, okay, leader, wo jo डिमांड कर रहे थे कि हमें क्या चाहिए, हमें बोनस चाहिए, लेकिन जो बाबा साहेब भोसले जो चीफ मिनिस्टर थे, उन्होंने कहा कि
मैं आपसे बात नहीं कर सकता क्योंकि एक लॉ के हिसाब से, कायदे के हिसाब से मैं सिर्फ मिल मजदूर संघ से ही, राष्ट्रीय मिल मजदूर संघ से ही बात कर सकता हूँ, उनसे ही निगोशिएट कर सकता हूँ। सो द डॉक्टर दत्ता सामन डिमांडेड दैट लॉ बी रिवोक्ड, इट मीन्स ये लॉ बदलना जाना चाहिए, ये लॉ उखड़ कर फेंक देना चाहिए। इफ यू कैनॉट टॉक टू द वर्कर्स, इफ यू आर जस्ट टॉकिंग विथ मिल मजदूर संघ, देन हाउ इट इज फाइन, इट इज नॉट फेयर। ओके, दैट लॉ शुड बी चेंज्ड। ओके, सो इन द बिगिनिंग द स्ट्राइकिंग वर्कर्स रिसीव्ड हेल्प फ्रॉम देयर नेटिव विलेजेस। ओके, सो पीपल वेयर फ्रॉम द नेटिव विलेजेस, सो दिस वर्कर्स गेट हेल्प फ्रॉम नेटिव विलेजेस। इट वॉज ऑल्सो नॉट वेरी डिफिकल्ट फॉर देम टू हेल्प इच अदर। ओके, दे ऑल्सो हेल्प टू इच अदर, दे सेट अप डिपार्टमेंटल कमिटीज एंड डिस्ट्रीब्यूटेड फूड ग्रेन्स, असिस्टेड इन द फॉर्म ऑफ फंड्स एक्सेट्रा। इट मीन्स नाउ सी, वर्कर्स आर स्ट्राइकिंग, दे आर नॉट वन वर्क, दे आर नॉट डूइंग एनी वर्क, सो दीज नेटिव पीपल फ्रॉम द विलेजेस दे हेल्प देम बाय गिविंग ग्रेन्स, अन्न धान्य उनको सप्लाई किया, जिसकी वजह से लोग जो वर्कर है वो वहां पर स्ट्राइक पर बैठ सके। ओके, सो ऑल्सो वो जो वर्कर थे उन्होंने एक डिपार्टमेंटल कमिटी सेटअप की और उन्होंने फूड ग्रेन डिस्ट्रीब्यूट किए, असिस्टेंस इन द फॉर्म ऑफ फंड, कुछ लोगों ने उनको फंड भी दिया, मतलब पैसे भी दिए। जिस प्रकार आज अगर कहीं पर फ्लड आ जाता है, पूर आ जाता है, बाढ़ आ जाती है, तो हम क्या करते हैं, लोगों को मदद जो भेजते, उसी प्रकार जब ये वर्कर स्ट्राइक पे गए तो बाकी के लोगों ने उनको मदद भेजी। ओके, सो गाइज, आई एम ऑडिबल टू एवरीवन? हेलो, ओके, सो आर यू गेटिंग द पॉइंट्स माई डिस्कशन, वॉट आई एम ट्राइंग टू से यू? ये ओके वैष्णवी, ओके, हु आर देयर अदर पीपल? वैष्णवी, वेदांत, आयुष एंड विनीत। ओके, वेदांत, आई थिंक वेदांत इज नॉट एक्टिव ओवर हियर। ओके ओके ओके, गुड, फाइन। ओके, इफ यू फाइंड एनी प्रॉब्लम हियर प्लीज राइट डाउन इन द चैट बॉक्स। ओके, अदरवाइज आई विल नॉट एबल टू अंडरस्टैंड व्हाट यू आर नॉट गेटिंग। ओके, सो लेट्स गेट हियर। सो एज द स्ट्राइक ड्रैग्ड ऑन, मतलब जैसे जैसे स्ट्राइक आगे बढ़ रही थी, एफर्ट्स वी आर मेड टू स्प्लिट द स्ट्राइकिंग वर्कर रैंक्स। ओके, तो क्या हुआ, ये जो स्ट्राइक कर रहे थे वर्कर, उनमें स्प्लिट करने का लोगों ने प्रयास किया, मतलब अगर वो जो आंदोलन कर रहे थे, स्ट्राइक कर रहे थे, उनको फूट डालनी थी, उसमें उसमें कुछ गट निकालने थे। ओके, इवन एज द स्ट्राइक कंप्लीटेड 6 मंथ्स, द सेंट्रल गवर्नमेंट कंप्लीटली इग्नोर्ड इट। इट मीन्स व्हाट, द वर्कर्स वेयर स्ट्राइकिंग फॉर 6 मंथ, स्टील सेंट्रल गवर्नमेंट डिड नॉट टॉक विद देम, डिड नॉट रिजोल्व देयर इश्यू, दे इग्नोर प्रॉपरली। ओके, टोटली इग्नोर देयर स्ट्राइक। इट मीन्स इट इज लाइक आप स्ट्राइक कर रहे हैं, आंदोलन कर रहे हैं किसी डिमांड के लिए, लेकिन गवर्नमेंट ने आपकी एक नहीं सुनी, कुछ नहीं सुनी, आपको देखा तक नहीं, आपसे कुछ बातचीत तक नहीं की। ओके, इट मीन्स सेंट्रल गवर्नमेंट कंप्लीटली इग्नोर इट। दी वर्कर स्टार्टेड अ जेल भरो एजिटेशन। तो वर्कर्स ने क्या किया, जेल में जाना शुरू किया, मतलब हमें अरेस्ट करो सबको, ऐसा उन्होंने जो जेल भरो आंदोलन बोलते हैं उसे शुरू किया। सो इन सितंबर 1982, 1.5 लाख वर्कर्स टूक अ मार्च ऑन लेजिस्लेटिव असेंबली ऑफ महाराष्ट्र स्टेट। ओके, सो व्हाट हैपन, लगभग 1.5 लाख जो वर्कर थे, 1.5, ओके, तो उन्होंने सितंबर मंथ में क्या किया, 1982 में उन्होंने एक मार्च निकाला, एक यात्रा निकाली, कहाँ पर, हमारी जो विधान भवन है, जो लेजिस्लेटिव असेंबली है, वहां पर उन्होंने मार्च निकाला। ऑल्सो इट डिडंट हेल्प एट ऑल, बट इससे भी सरकार को कोई फर्क नहीं पड़ा, दे डिड टोटली इग्नोर्ड अगेन। दिस स्ट्राइक कंप्लीटेड अ ईयर, अभी स्ट्राइक करते करते 1 साल हो गया, फिर भी गवर्नमेंट इज नॉट गिविंग अटेंशन, नॉट लिसनिंग टू दीज वर्कर्स। ओके, इन दिस पीरियड अबाउट 1.5 लाख वर्कर्स बिकम अनएम्प्लॉयड। तो इसमें क्या हुआ,
लगभग 1.5 लाख वर्कर जो है उनको कंपनियों ने निकाल दिया। ओके, दे बिकम अनएम्प्लॉयड। ऑल राइट, मतलब देखिए एक करीब 1 साल तक आंदोलन चला, फिर भी गवर्नमेंट डिड नॉट हेल्प देम, गवर्नमेंट डिड नॉट टॉक विद देम और रिजोल्व देयर इशू। एज पॉलिस्टर हैड कम इन टू ग्रेटर डिमांड देन कॉटन कॉटन क्लोथ, द सेल ऑफ मिल क्लोथ हैड ऑलरेडी गॉट अफेक्टेड। नाउ सी गाइस, पॉलिस्टर इज अ प्लास्टिक। ओके, इट इज अ प्लास्टिक एंड वी नो वी आर यूजिंग मोर प्लास्टिक देन द कापड़ और टेक्सटाइल्स, राइट। सो कॉटन की जगह पे ये जो पॉलिस्टर का यार्न जो है, पॉलिस्टर जो है, प्लास्टिक जो है, नायलॉन जो है, उसकी डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ने लगी। ओके, जो नायलॉन जो होता है पॉलिस्टर यार्न, तो इसकी डिमांड बढ़ने लगी और उसकी वजह से ये जो मिल थे उनका जो सेल था, उनका जो रेवेन्यू था वो बहुत कम हो गया, क्योंकि उसकी डिमांड भी नहीं रही, क्योंकि कॉटन को डिमांड जो थी वो कम हो गई। नायलॉन का जो वहां पर शोध लगा, उसका जो रिसर्च हुआ, ओके, इनोवेशन हुआ, उसकी वजह से द मिल मूव्ड फ्रॉम मुंबई टू सूरत इन गुजरात। तो क्या हुआ, अगर किसी कंपनी मालिक को इतना प्रॉब्लम हो रहा है, वर्कर आंदोलन कर रहे हैं 1 साल से, तो वो उन लोगों ने क्या किया, मुंबई में जो कंपनियां थी वो टोटली बंद कर दी और वो कंपनी का सारा सामान उठा के वो कहाँ पर गए, सूरत में, गुजरात में, दूसरे स्टेट में गए। ओके, द सेंट्रल गवर्नमेंट नेशनलाइज्ड 13 टेक्सटाइल मिल्स। ओके, तो क्या हुआ, इसी वक्त 1 साल हो गया, 1.5 लाख लोगों ने रोजगार खोया, फिर मिल्स का जो कॉटन था, कॉटन की डिमांड कम हो गई और मिल्स घाटे में आना शुरू हो गया। कुछ मिल्स ने क्या किया, अपना जो सारा सामान उठाकर वो सूरत चले गए, अहमदाबाद, गुजरात में चले गए। ओके, वो सूरत में। तो उसके बाद क्या हुआ, जो 65 कंपनी मिल्स थी उसमें से 13 मिल्स जो है टेक्सटाइल की, उसका उस पे गवर्नमेंट का कंट्रोल आ गया। ओके, उस पे गवर्नमेंट का कंट्रोल आ गया क्योंकि जो स्ट्राइक चल रही थी इसी की वजह से। अपॉइंटमेंट ऑफ आर्बिट्रेटर्स डिड नॉट हेल्प टू रिजॉल्व द इश्यू। इट मींस बीच में कुछ लोग भी गवर्नमेंट में भेजे कि आप उनसे बात कीजिए, निगोशिएट कीजिए, लेकिन उससे भी काम नहीं चला और ये जो इशू था वो इशू ऐसा ही रह गया। ओके, इट मींस वर्कर का जो इशू रहा था वो कभी भी सॉल्व नहीं हो पाया। ओके, इश्यूज ऑफ वर्कर्स इन दिस पीरियड। ओके, सो यू गॉट इट, हाउ द प्रॉब्लम्स ऑफ मिल वर्कर वाज गोइंग ऑन, व्हाट डिफरेंट थिंग्स दे डिड, दे ट्राइड बट स्टिल दे वेयर अनेबल टू रिजॉल्व द इश्यू, राइट। ओके, fine, here is something given that the working class has contributed culturally as well through folk theater, folk art and literature. Anna Bhau Sate, Shahir Amar Sheikh, Shahir Sable were popular for their programs aimed at public education. Poets like Narayan Surve, Namdev Dasa, etc. portrayed the real life of workers through their poems. Now see, basically to support these workers, some poems, some we can say public education ki taraf se jo dhyan dene wale log the, okay, unhone bahut zyada contribute kiya, unhone logon ke man mein awareness create kiya, ki samaj mein awareness create kiya ki hame ye sab logon ko dekhna chahiye, inke problem ko solve karna chahiye, etc., etc. Okay, so likewise this. Okay, so this problem now is still not resolved. Okay, now we will start the next topic, that is new economic policy. Okay guys, so guys, do you know why the year 1991 is important from the Indian perspective? Anybody knows anything about it? Why 1991, the year 1991 is very important from Indian point of view? Okay, we shall don't know. What about other? From Indian government or India's economy, why it was important? Do you know anything? Apart from Vishal, anybody else? I think we have covered this in class, in some lecture, I think. Oh.
ओके, विनीत को पता है शायद. सो विनीत, डू यू नो एनीथिंग? राइट हियर, यस यस, इन लेसन लेसन सेकंड आई हैव एक्सप्लेन यू अबाउट दिस. आई थिंक इन लेसन सेकंड वी स्टडीड दैट इन 1991 सोवियत यूनियन कोलैप्स्ड, राइट? इट वॉज इम्पॉर्टेंट फ्रॉम द वर्ल्ड परस्पेक्टिव, बट फ्रॉम इंडियन परस्पेक्टिव वॉट चेंजेस हैपन्ड इन 1991? ओके, सो आई विल टेल यू. ओके, सो गाइस, यू ऑल ऑफ यू नो दैट व्हाट हैपेंस. जिस प्रकार हम कब कमाते हैं, ओके, तो हम कुछ सेव करते हैं उसमें से. ओके, पैसों की बचत करते हैं ताकि हम हमारी जरूरतों को वो क्या कर सकेंगे, पूरा कर सकेंगे. कभी सिचुएशन खराब आ जाए, एक्सेट्रा एक्सेट्रा. तो इसी चीज के लिए हमारा जो गवर्नमेंट है इंडिया का, वो भी क्या करता है, बचत करता है, सेविंग करता है. उसकी वजह से क्या होता है, जब भी हमें कुछ चीजों का इंपोर्ट करना पड़ता है, आप सबको पता है कि हमारे सब कुछ जो चीजें हैं हमारे देश में नहीं मिलती, हमें इंपोर्ट करना पड़ता है, चाइना से करता है, हम चीजें मंगाते हैं, हम पेट्रोलियम जो ऑयल है, ओके, वो यूएई से मंगाते हैं, ओके, ईरान से मंगाते हैं, सऊदी अरेबिया से भी लाते हैं, ओके. ऑल्सो वी नो दो दैट इडिबल ऑयल, राइट? इडिबल ऑयल इज नॉट प्रोड्यूस इन इंडिया, वी आर नॉट सेल्फ सफिशियंट इन दैट. सो फ्रॉम द इंडोनेशिया वी इम्पोर्ट द पाम ऑयल, राइट? सो फॉर दैट पर्पज वॉट इज इम्पोर्टेंट, वी मस्ट हैव मनी, राइट? आवर कंट्री मस्ट हैव मनी, फॉरेन मनी, बिकॉज एवरी ट्रांजेक्शन दैट इज बींग टेकन प्लेस एट ग्लोबल लेवल, इट इज डन इन द US डॉलर्स, राइट? इट इज टेकिंग प्लेस इन द डॉलर्स. तो 1991 में सिचुएशन ऐसी आ गई थी फ्रेंड्स कि हमारे देश के पास बिल्कुल पैसा खत्म हो गया था. तो मनी कितना था देश के पास, सिर्फ 10 से 15 दिन तक हम चीजें मंगा सकते हैं, सिर्फ इतना ही पैसा हमारे पास उस वक्त था. तो बेसिकली सिचुएशन फॉर इंडिया वॉज वेरी बैड एट दैट टाइम. ओके, तो टू सॉल्व दिस इश्यू वी नीड अ लोन फ्रॉम द वर्ल्ड, फ्रॉम द वर्ल्ड बैंक, IMF, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड. ओके, तो लेकिन उन्होंने हमारे पास कुछ क्राइटेरिया हमें बताए और कुछ कंडीशंस हमारे बताए कि आपको इकोनॉमी ऐसा ऐसा चेंज करना है, वैसा ऐसा चेंज करना है, उसके बाद ही हम आपको लोन देंगे. और जब तक हमें वो लोन मिलता तो हम उस लोन का इस्तेमाल हमारे इम्पोर्ट्स के लिए कर सके. ओके, सो डू यू अंडरस्टैंड व्हाट वाज द सिचुएशन ऑफ इकोनॉमिक सिचुएशन ऑफ इंडिया इन 1991? हेलो. ओके, ओके, तो क्या हुआ, 1991 में हमें जो इकोनॉमिक रिफॉर्म हमने किए, तो उसे कहते हैं न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी. ओके, तो हम देखेंगे अभी. द ईयर 1991 इज वेरी इंपॉर्टेंट इन द हिस्ट्री ऑफ मॉडर्न इंडिया. आज जो हम हमारा भारत देखते हैं कि हम वर्ल्ड में पांचवें स्थान पर है जीडीपी के मामले में. ओके, हमारा देश का जो उत्पादन है उसके मामले में हम 5 से 6 नंबर पर, 6 नंबर पर है. ओके, सो दिस इज द मॉडर्न इंडिया. बट इन 1991 आवर सिचुएशन आई ऑलरेडी टोल्ड यू दैट इट वाज वेरी वेरी बैड. ओके, सो द ईयर 1991 इज वेरी इंपॉर्टेंट इन द हिस्ट्री ऑफ मॉडर्न इंडिया. ओके, आधुनिक भारत के इतिहास में 1991 ये जो साल है, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, महत्वपूर्ण है. आफ्टर 10th जनरल इलेक्शंस, मतलब 1991 में क्या हुआ था, इलेक्शंस हुए थे 10वें, वो मुझे 10 बार इलेक्शन तब तक देश में हो चुके थे, 10वें इलेक्शन. सो इन दैट जनरल इलेक्शंस, मतलब प्राइम मिनिस्टर का इलेक्शन, ओके, पीवी नरसिम्हा राव बिकम द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया. मतलब हमारे 10वें प्राइम मिनिस्टर कौन बने, 10वें नहीं, लेकिन इन 10th जनरल इलेक्शन, लोकसभा इलेक्शंस, पीवी नरसिम्हा राव बिकम द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया. एंड विथ डॉक्टर मनमोहन सिंह एज फाइनेंस मिनिस्टर, ही अडॉप्टेड द न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी ऑफ लिंकिंग इंडियाज इकोनॉमी विथ ग्लोबल इकोनॉमी. ओके, इसका मतलब क्या होता है, 1991 में क्या हुआ, जो इलेक्शन हो गए उसमें प्राइम मिनिस्टर बने पीवी नरसिम्हा राव. ओके,
पीवी नरसिम्हा राम ने अपने फाइनेंस मिनिस्टर किसको चूज किया? डॉक्टर मनमोहन सिंह को चूज किया, और उनको साथ में लेकर उन्होंने हमारी जो इकोनॉमिक पॉलिसी उसको बदल दिया, और उस पॉलिसी को हमने ओपन कर दिया, और हमने उसे ग्लोब से मतलब वर्ल्ड से दूसरे देशों से लिंक कर दिया। ओके, व्हाट इज दिस? वी अडॉप्टेड न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी ऑफ लिंकिंग इंडियाज इकोनॉमी विथ ग्लोबल इकोनॉमी। लिंकिंग इंडियाज इकोनॉमी मीन्स व्हाट? प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन एंड लिबरलाइजेशन। बेसिकली एनी कंट्री कैन कम इन इंडिया, दे कैन इन्वेस्ट हियर, दे कैन एस्टेब्लिश देयर कंपनीज ओवर हियर, एंड दे कैन गिव सो दैट एम्प्लॉयमेंट विल जनरेटेड इन इंडिया। इंडियन गवर्नमेंट विल गेन रेवेन्यू टैक्सेस फ्रॉम दिस कंट्री, फ्रॉम दिस पीपल, ओके, दिस कंपनीज। सो बिफोर 1991 दिस वॉज नॉट द सिचुएशन। इन बिफोर 1991 इंडियन गवर्नमेंट वॉज नॉट अलाउिंग एनी बिजनेसेस फॉर फॉरेन कंपनीज इन इंडिया। एवरीथिंग वॉज रन बाय इंडियन गवर्नमेंट, एंड वी नो गवर्नमेंट कंपनीज कैसे होते हैं। ओके, सो फॉर दीज फंडामेंटल चेंजेस वी आर ब्रॉट ओके अबाउट इन इंडियन इकोनॉमी, तो हमें जो ये जो इकोनॉमी है, हमने जो लिंक की वर्ल्ड से हमारे देश की इकोनॉमी, ओके, तो उसको करने के लिए हमने हमारी इकोनॉमी में कुछ चेंजेस किए, फंडामेंटल चेंजेस किए। ओके, वी ब्रॉट आउट चेंजेस। इंडियन इकोनॉमी वॉज ब्रॉट इन ट्यून विथ ग्लोबल मेन स्ट्रीम। सो उससे पहले क्या हो रहा था कि भारत के बाहर 1991 से पहले भारत के बाहर बहुत ज्यादा डेवलपमेंट हो रहा था, वहाँ की जो इवोल्यूशन है लोगों का वो ज्यादा हो रहा था, मॉडर्न हो रहे थे लोग, लेकिन उसी वक्त उसी टाइम पे इंडिया में कुछ नहीं हो रहा था। ओके, इंडियन पीपल यू आर स्टिल पुअर। ओके, जब ये पॉलिसी हमने लागू की तो हमने क्या किया, हमारी जो इकोनॉमी है वो ग्लोबल मेन स्ट्रीम में आने लगी, मतलब दुनिया में जो चल रहा है वो हमारे देश में भी चलने लगा, होने लगा, नई नई टेक्नोलॉजीज आने लगी, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, मतलब हम दुनिया के बराबर चलने लगे, यूरोप अमेरिका के बराबर हम थोड़ा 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 हमारा कंट्री, हमारे पीपल चलने लगे, हमारा देश चलने लगा। ओके, सो बेसिकली इट इज नथिंग बट इंडियन इकोनॉमी वॉज ब्रॉट इन ट्यून, ट्यून में आ गए हम विद द ग्लोबल मेन स्ट्रीम, दुनिया के मुख्य प्रवाह में हम आ गए। ड्यूरिंग दिस पीरियड इंडियन इकोनॉमी वॉज इन क्राइसिस सिचुएशन। ओके, तो ये अब तक का जो पीरियड था 1991 का, तो एक बड़ा क्राइसिस आ गया था, बड़ा संकट आ गया था इंडियन इकोनॉमी में। ओके, बिफोर द पीवी नरसिम्हा राव गवर्नमेंट टूक चार्ज, चंद्रशेखर वॉज प्राइम मिनिस्टर। ओके, व्हाट डज इट मीन्स? जब 1991 में पीवी नरसिम्हा राव गवर्नमेंट में आ गए, प्राइम मिनिस्टर बने, उनसे पहले प्राइम मिनिस्टर कौन थे? चंद्रशेखर थे, चंद्रशेखर वॉज प्राइम मिनिस्टर एट दैट टाइम। लेकिन चंद्रशेखर का जो टाइम था उसमें क्या हो गया, हमारे देश का जो इन्फ्लेशन है, इकोनॉमी में जो इन्फ्लेशन है रुपीस का, पैसे का, वो लगभग 17% हो गया। ओके, इन्फ्लेशन मतलब 17% हो गया। इन्फ्लेशन मतलब क्या होता है, किसी एक चीज की जितनी कीमत है, हमारे देश में जितने सारे प्रोडक्शन हो रहा है, जो कुछ गाड़ियां बन रही है, मशीनरी बन रही है, एग्रीकल्चर हो रहा है, ओके, उसकी जो कीमत है एक्चुअली, अगर उससे ज्यादा पैसा गवर्नमेंट में छाप कर बाद लोगों को बांट दिया तो क्या होगा, लोगों को देश में, फॉर एग्जाम्पल जो गुड्स है, जो मशीनरी है, जो कार से, जो इंडस्ट्रीज है, उसकी वैल्यू तो 100 रुपए है फॉर एग्जाम्पल, बट गवर्नमेंट में लोगों के पास पैसा 170 रुपये है टोटल, तो क्या हो गया, इन्फ्लेशन ज्यादा बढ़ गया, 17% बढ़ गया, रेट्स बहुत बढ़ गए, प्राइसेस बहुत बढ़ गई, महंगाई बढ़ गई। ओके, सो ये कब था, नरसिंह राव से पहले। सो इकोनॉमिक ग्रोथ हैड गॉन डाउन बाय 1.1%, और हमारा जो गवर्नमेंट का पैसा है, जो गवर्नमेंट का पैकेज है, वैकेंसी रेवेन्यू है, महसूल जो है, वो बहुत कम बढ़ रहा था, मतलब हर साल सिर्फ 1.1% से बढ़ रहा था उसकी 1991 तक। ऑलराइट, इंडिया हैड फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व ओनली इनफ टू लास्ट फॉर इम्पोर्ट्स फॉर अ वीक। मैंने तो आपको 15 दिन बताया, यहाँ तो 7 दिन, 1 वीक के लिए हमें पैसे पुरेंगे। फॉरेन एक्सचेंज मतलब डॉलर फॉरेन करेंसी है, हम जब भी कोई थिंग इंपोर्ट करते हैं तो हम डॉलर में उनको पेमेंट करते हैं, वो रुपीज में लेते नहीं।
तो हमारे पास डॉलर ही बहुत कम बचे थे हमारे रिजर्व में, ओके। सो उसकी वजह से हम सिर्फ अपने देश को एक हफ्ते तक चला सकते थे। सो ये सिचुएशन थी 1991 में। हमारा जो इन्फ्लेशन रेट था वो 17% था, ग्रोथ रेट था 1.1% था, बहुत कम था। इट हैड बिकम डिफिकल्ट टू पे बैक इट्स लोन। सो हमारे देश में बाहर से लोन लिए थे तो इस लोन का पे करना भी बहुत मुश्किल हो गया, क्योंकि देश का चलाने के लिए पैसा नहीं है तो वो लोन कब पे करेंगे, ओके। सो इट वॉज डिफिकल्ट टू पे बैक इट्स लोन एंड इवन गिव द इंटरेस्ट ऑन इट। लोन पे बैक करने तो दूर रहा, उसका जो ब्याज है वही हम देने रहते। इन मई 1991 द गवर्नमेंट हैड ट्राइड टू कंट्रोल द सिचुएशन बाय सेलिंग सम ऑफ इट्स गोल्ड रिजर्व एंड बाय मैने मॉर्गेजिंग सम। तो आप सबको पता है कि हमारे गवर्नमेंट के पास सोना पड़ा है, कुछ टन सोना पड़ा है, उन्होंने रख लिया है, वो रिजर्व करके रखा है, अगर कभी बहुत खराब सिचुएशन आए तो हम उस सोने का इस्तेमाल कर सके। इसलिए तो उस वक्त क्या किया, सिर्फ 7 दिन का पैसा बचा था तो देश को चलाएंगे कैसे, तो उन्होंने क्या किया, वो जो सोना था हमारे पास RBI के पास, रिजर्व बैंक के पास, उन्होंने वो शायद किसी एक कंट्री को, वर्ल्ड बैंक को शायद, वो गिरवी रखा वहां पर, मॉर्गेज किया, गिरवी रखा, ओके। यार उसका जो सम पार्ट था वो बेच भी दिया, तो उसकी वजह से हमारे देश के पास कुछ पैसे आए, ओके। सो दिस वाज द सिचुएशन ऑफ इंडिया इन 1991 बिफोर द चंद्रशेखर गवर्नमेंट। द पीवी नर्स नर्स पीवी सिंह, ओके, वीपी सिंह, ओके। सो बिफोर चंद्रशेखर गवर्नमेंट द वीपी सिंह गवर्नमेंट हैड इनक्यूर्ड अ लाइबिलिटी ऑफ ओवर 10,000 करोड़ रुपीज ऑन इकोनॉमी बाय वेविंग ऑफ द लोन्स ऑफ ऑल फार्मर्स। अभी देखिए हमने क्या देखा, नरसिम्हा राव से पहले प्राइम मिनिस्टर कौन था, चंद्रशेखर था। चंद्रशेखर से पहले प्राइम मिनिस्टर कौन था, वीपी सिंह, ओके। तो वीपी सिंह ने क्या किया, प्राइम मिनिस्टर थे वो कुछ कुछ दिन के लिए थे, शायद कुछ महीने के लिए, उन्होंने सारे जो फार्मर से उनका लोन माफ कर दिया, ओके, जो क्रॉप लोन है वो माफ कर दिया। लेकिन इसकी वजह से गवर्नमेंट पे बहुत बड़ा बर्डन आ गया, 10,000 करोड़ रुपए टोटल गवर्नमेंट पे लोन आ गया, क्योंकि ये पैसे फार्मर के माफ कर दे मतलब वो माफ नहीं हो जाते, उनके पैसे गवर्नमेंट पे करता है बैंक को, ओके। पैसे लोन माफ कर दे इसका मतलब ये नहीं, ओके, कि पैसे ही नहीं भरने, तो वो पैसे गए छेतकरी जो जल्ला अपन मनते हो, क्यों किसान जो है वो किसान नहीं पे करते, वो गवर्नमेंट पे करता है। उसकी वजह से क्या हुआ, गवर्नमेंट पे और 10,000 करोड़ का लोन हो गया, ओके। सो द प्रपोर्शन ऑफ इंटरनल लोन्स ऑफ सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट्स टुगेदर टू द ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट वाज 55%। मतलब क्या हो गया, हमारे जो स्टेट गवर्नमेंट होते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट एक होता है, ओके, हर स्टेट का गवर्नमेंट, तो उन सब ने लोन ले रखा था, और वो लोन इतना बढ़ गया था कि अगर हमारा जो इनकम है देश का और स्टेट का वो अगर 100 रुपए है हर साल, तो हमारे देश पे 55% कि वह 55 रुपये तो लोन ही था, ओके। मतलब 100 रुपए हम कमा रहे हैं लेकिन हमको लोगों को 55 रुपए देना है, तो इतना लोन हो गया। इन 1981 फॉरेन लोन वाज 2350, ओके, 2350 करोड़ डॉलर्स। ओ सो दिस वाज वेरी बिग, ओके, बट इट इंक्रीज टू 83,180 करोड़ डॉलर्स इन 1991। मतलब 10 साल में ये लगभग 5,000 करोड़ डॉलर बढ़ गया। ये था हमारा फॉरेन लोन। इंटरनल लोन तो था ही, ओके, जो इंटरनल लोन है अंतर्गत वो तो था ही। उसके बाद फॉरेन से भी हमने लोन रखा था, वो भी बहुत ज्यादा बढ़ गया। दस एट दिस टाइम इंडिया हैड फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व ओनली 100 करोड़ डॉलर्स। ओके वेदांत, एक्चुअली हेलो, एम ऑडिबल? ओके गाइस, बेसिकली गाइस यू नो व्हाट, आवर गवर्नमेंट टिल 1991, मतलब जब से पंडित जवाहरलाल नेहरू, उसके बाद लाल बहादुर शास्त्री, उसके बाद फिर कौन आया प्राइम मिनिस्टर, अच्छा इंदिरा गांधी, उसके बाद मोरारजी देसाई, ये सब प्राइम मिनिस्टर हो गए
राजीव गांधी प्राइम मिनिस्टर हो गए, वीपी सिंह हो गए, ओके चंद्रशेखर हो गए, लेकिन उन लोगों ने क्या किया, उन लोगों ने देश का इनकम बढ़ाने के लिए जो प्रयास किए वो सफल नहीं हो पाए। ओके उन्होंने जो प्रयास किए वो सफल नहीं हो पाए और कहीं ना कहीं उनके प्रयासों में भी कमी थी। ओके मतलब हमने किस जगह पे पैसे खर्च करना चाहिए, वो लो उस सरकार जो थी तब तक की कांग्रेस सरकारें में होती और अदर सरकारें होगी, ओके उन्होंने प्रॉपर वहां पर वी कैन से अटेंशन नहीं दिया, उन्होंने सिर्फ लोगों में पैसे बांट दिए। लेकिन लोगों में अगर सिर्फ पैसे बांट दिए तो वो खर्च हो जाते, उससे इनकम नहीं बढ़ता। ओके तो ये थी सिचुएशन उस वक्त वेदांत, यू अंडरस्टैंड। ओके अगर इनकम के सोर्स ही हमारे देश में बढ़ा ही नहीं, बहुत ज्यादा करप्शन हो रहा है, तो क्या होगा अल्टीमेटली कि हमारे आगे चल के चल के चल के चल के पैसे आगे आएंगे कहाँ से? अगर लोगों को गवर्नमेंट को पैसे आते कैसे, किसी को पता है? किसी को पता है गवर्नमेंट को पैसे कैसे मिलते हैं? यस टैक्स कौन कौन सा होता है पता है आपको? टैक्स होता है इनकम टैक्स, एक इनकम टैक्स मतलब लोग जो काम करते कंपनी में तो जो कमाते उस पे उनको टैक्स देना पड़ता है। ओके और दूसरा टैक्स होता है इनडायरेक्ट टैक्स, मतलब किसी भी कंपनी में कुछ भी प्रोडक्ट अगर बना हो तो उस प्रोडक्ट को बनाने के बाद गवर्नमेंट को पे करना पड़ता है। आप जब कुछ खरीदी करते हैं, जब भी जो कुछ खरीदी करते हैं तो उसमें टैक्स इंक्लूड होता है। जीएसटी का नाम तो आपने सुना ही होगा, राइट? यस तो अगर जीएसटी कैसा आता है बताइए? जीएसटी ऐसे आएगा अगर बहुत ज्यादा कंपनीज देश में बढ़ेगी, बहुत ज्यादा इंडस्ट्रीज देश में बढ़ेगी तो होगा। ओके फिर इनकम टैक्स कैसे आएगा? अगर उस इंडस्ट्री में बहुत ज्यादा लोग काम करेंगे तो इनकम टैक्स बढ़ेगा। लेकिन हमें पता है कि 1991 तक हमारी गवर्नमेंट ने क्या किया, कंपनियों को बढ़ने नहीं दिया। अगर किसी को बिजनेस करना हो तो उनको बहुत ज्यादा परमिशन लेनी पड़ती थी, लैंड नहीं मिलती थी, कुछ नहीं, बाहर से भी कंपनियां जो थी मल्टीनेशनल वो हमारे देश में आ नहीं सकती थी। अगर कंपनियां नहीं आएगी तो लोगों को रोजगार कहाँ मिलेगा, लोग कमाएंगे क्या, इनकम टैक्स क्या भरेंगे? और लोगों के पास पैसा नहीं तो लोग खरीदी क्या करेंगे? अगर कुछ परचेस ही नहीं करेंगे तो उस पर जीएसटी कैसे मिलेगा? ओके गवर्नमेंट को तो ये एक साइकिल थी, ये 1991 तक चलती रही। ओके तो ये एक्चुअली एक कारण था कि वी कैन नॉट इम्प्रूव आवर इनकम और इनक्रीज आवर इनकम। सो इज इट क्लियर टू एवरीवन? इज इट इंटरेस्टिंग टू नो ऑल दिस थिंग्स? एक्चुअली इट इज एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन आई एम गिविंग टू यू, ओके इट इज टेकिंग आवर टाइम ऑल्सो गाइज। ओके सो वी विल मूव टू नेक्स्ट। तो हमने देखा कि इंडिया की क्या सिचुएशन थी। तो इंडिया पे फॉरेन लोन था 8,380 करोड़ डॉलर का, लेकिन हमारे पास हमारे रिजर्व में पैसे कितने थे? सिर्फ 100 करोड़ डॉलर्स। ओके दिस ऑल्सो हैड द बैकग्राउंड ऑफ इंक्रीज ऑयल प्राइसेस ड्यू टू द इन्वेजन ऑफ कुवैत बाय द इराक। अभी देखिए हमारे देश में हमें जितना पेट्रोल डीजल ऑयल लगता है सब कुछ क्रूड ऑयल, वो हम 85% बाहर से मंगाते हैं। ओके वो जो आखाती देश है यूरोपिया, व्हाट वी कैन से गल्फ कंट्रीज बोलते हैं, वहां से मंगाते हैं। लेकिन उसी वक्त क्या हुआ, उन देशों में बड़ा बहुत ज्यादा युद्ध चालू हुआ। ओके युद्ध चालू हुआ तो क्या होगा, ऑयल का जो प्रोडक्शन है वहां पर कम हो गया। अगर वहां पर ऑयल का प्रोडक्शन कम होगा तो क्या होगा, ऑयल की कीमतें ऑटोमेटिक बढ़ जाएंगी, क्योंकि मार्केट में ऑयल ही बहुत कम आ रहा है और हम लगभग 85%, हमने 100% लगता है तो उसमें से 85% हम बाहर से मंगाते क्योंकि हमारे देश में नहीं है। तो ये भी एक कारण था कि भारत को बहुत ज्यादा फॉरेन जो करेंसी है वो देनी पड़ रही थी। मतलब अगर 1 रुपए डॉलर 1 डॉलर में क्रूड ऑयल मिलता था तो वो 10 डॉलर हो गया। ओके इसकी वजह से हमारा जो फॉरेन रिजर्व था वो घट गया। ओके ये भी एक कारण था उस वक्त।
So it become difficult for India to raise a loan. So because of this, what happened? India को लोन लेना भी मुश्किल हो गया बाहर से. इवन द नॉन रेसिडेंट इंडियंस स्टार्टेड विड्रॉइंग देयर डिपॉजिट्स इन फॉरेन करेंसी फ्रॉम इंडिया. सो गाइज, आप सबको पता है कि हमारे देश से बहुत से लोग दूसरे देश में जाकर कमाते हैं. अमेरिका में जाते हैं, यूरोप में जाते हैं, चाइना में, ईस्ट एशियन कंट्रीज में, गल्फ कंट्रीज में जाते हैं, दुबई में जाते हैं. ओके, वहाँ वो कमाते हैं डॉलर में और वो पैसा इंडिया में भेजते हैं सेव करके. लेकिन उन लोगों को भी अभी हमारे देश पे भरोसा नहीं रहा. उनको भरोसा ये नहीं रहा, अगर हम गवर्नमेंट को ये पैसे सेव कर रहे हैं, अगर ये गवर्नमेंट डूब गई, देश डूब गया, तो हमारे पैसे भी डूब जाएंगे. तो उन्होंने उनके उनके पैसे निकलने शुरू कर दिए. गवर्नमेंट में पास जो रखे थे वो उन्होंने निकलने शुरू किए. और इसकी वजह से आप सोच सकते हैं कि इंडिया की कंडीशन कितनी बुरी थी उस वक्त इकोनॉमी की. ओके, सो हाउ बैड द इंडियाज इकोनॉमिक कंडीशन वाज एट दैट टाइम. इंडियन इंडिया वाज इन ए इकोनॉमिक क्राइसिस, वी कैन से. ओके, क्लियर गाइस? हेलो. ओके, तो उसमें रेमेडीज मतलब उपाय. ओके, उस पर हमने क्या सोल्यूशन निकाले, उसके क्या सोल्यूशन सुनो, हमने रिजोल्व कैसे किया वो प्रॉब्लम, धीरे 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 वो हम अभी देखेंगे. तो रेमेडीज क्या हुए, देखिए. सो पीवी नरसिम्हा राव अपॉइंटेड डॉक्टर मनमोहन सिंह एज अ फाइनेंस मिनिस्टर. ओके, हमें पता है डॉक्टर मनमोहन सिंह एक एक्सपर्ट थे इन फाइनेंस सेक्टर. ओके, अर्थतज्ञ थे वो एक. ओके, ही वॉज अ इकोनॉमिस्ट. तो जब पीवी नरसिम्हा राव की सरकार आ गई, वो प्राइम मिनिस्टर बने 1991, उन्होंने डॉक्टर मनमोहन सिंह को कहा कि तो यू प्लीज बिकम अ प्राइम मिनिस्टर. सो ही बिकम प्राइम मिनिस्टर, सॉरी ही बिकम फाइनेंस मिनिस्टर, नॉट प्राइम मिनिस्टर. सो मनमोहन सिंह बिकम फाइनेंस मिनिस्टर एट दैट टाइम. ओके, बिकॉज मनमोहन सिंह वॉज गुड एट इकोनॉमिक्स. ओके, ही वॉज एक्सपर्ट. सो इफ वी मेक द एक्सपर्ट एज अ फाइनेंस मिनिस्टर, देन ही कैन टेक द इंडिया आउट ऑफ दिस सिचुएशन. ओके, टू फाइंड द वे आउट ऑफ दिस सिचुएशन. डॉक्टर सिंह अंडरटूक मेनी करेक्टिव मेजर्स. तो जो मनमोहन सिंह थे फाइनेंस मिनिस्टर, उन्होंने बहुत से करेक्टिव मेजर्स लिए. द सिचुएशन बिगेन टू चेंज और उनके सोल्यूशन से धीरे धीरे सिचुएशन सुधरना, इम्प्रूव होना शुरू हो गए. ओके, ही रिमूव द रेस्ट्रिक्शंस ऑन फॉरेन इन्वेस्टमेंट. अभी देखिए उन्होंने क्या किया. फॉरेन जो इन्वेस्टमेंट आ रही थी, फॉरेन इन्वेस्टमेंट मतलब बाहर की कंपनियाज जो इंडिया में आकर अपना कंपनियां बसाना चाहती थी, इन्वेस्ट करना चाहती थी, बिजनेस करना चाहती थी, उनकी रेस्ट्रिक्शन जो थी उन पर हमने पाबंदी बना रखी थी वो खत्म कर दी. और अब कोई भी आकर हमारे देश में इन्वेस्ट कर सकता था. ऑल्सो ही रेस्ट्रिक्टेड द लाइसेंस सिस्टम टू 18 यूनिवर्सिटीज. मतलब क्या, उन्होंने क्या किया, पहले क्या होता था कि अगर किसी भी प्रकार की आपको कंपनी एस्टेब्लिश करनी हो, बिजनेस डालना हो, तो आपको उसका लाइसेंस निकलना पड़ता था. ओके, हर चीज का. तो वो देश ने खत्म, और लाइसेंस निकलना कितना मुश्किल है आपको पता है. तो वो मनमोहन सिंह सरकार ने खत्म कर दिया. और सिर्फ गुने गिने चुने जो 18 टाइप के बिजनेस थे. कुछ बिजनेस बहुत ज्यादा सेंसिटिव होते हैं. ओके, उनके लिए गवर्नमेंट की मंजूरी बहुत जरूरी है, उनको सिर्फ लाइसेंस रखे. 18 इंडस्ट्रीज कोई लाइसेंस देना जरूरी समझा. इन व्यू ऑफ इंक्रीजिंग लॉसेस इन पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्रीज, ही ओपन्ड अप पब्लिक सेक्टर फॉर इन्वेस्टमेंट बाय प्राइवेट इंडस्ट्रीज. अभी देखिए, मैंने आपको पता है कि सब कुछ गवर्नमेंट कंपनी बनाती थी देश के लिए, उसके कहते हैं पब्लिक सेक्टर कंपनीज और पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्रीज. अभी आपको पता है, अगर किसी गवर्नमेंट का काम होता तो गवर्नमेंट के लोग काम नहीं करते बहुत ज्यादा, इसलिए वो कंपनी जो है वो घाटे में चलती. जो प्राइवेट कंपनीज होते हैं वो कैसे प्रॉफिट में चलती है. लेकिन हमें पता है अगर गवर्नमेंट का कुछ होगा तो हम ध्यान नहीं देते ज्यादा, कुछ एम्प्लॉय काम नहीं करते बहुत ज्यादा. ओके, तो गवर्नमेंट ने क्या किया कि ये कंपनी अगर लॉस बना रही है, इसमें से हमें पैसे नहीं भी आ रहे हैं, हम सिर्फ इसको रन कर रहे हैं लॉस में, तो हम क्या करेंगे, ये कंपनी को धीरे धीरे करके बेच देंगे. किसको, प्राइवेट इंडस्ट्रीज को. मतलब क्या, अगर एक कंपनी है वो किसी सरकार के मालिक की है, तो पहले 30% जो शेयर है कंपनी के, जो हिस्सेदारी है, पार्टनरशिप, वो किसी प्राइवेट प्लेयर को दे देंगे. और धीरे धीरे करके जो गवर्नमेंट है वो पूरी कंपनी उनको बेच देगा, ताकि उससे क्या होगा,
कि गवर्नमेंट पे जो बर्डन है इन कंपनी का लॉस निकल कर लाना, ओके, कंपनी तो लॉस में चल रही है, घाटे में चल रही है, ओके, उसको रखने में क्या फायदा। तो उसमें ये भी चीज करी कि ही ओपन्ड अप पब्लिक सेक्टर फॉर इन्वेस्टमेंट बाय प्राइवेट इंडस्ट्रीज, मतलब प्राइवेट इंडस्ट्रीज भी अब गवर्नमेंट की जो कंपनीज है वो ले सकती है, और गवर्नमेंट की जो पब्लिक सेक्टर जो होता है, ओके, उसको उसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इन ऑर्डर टू ब्रिंग द शेयर मार्केट अंडर कंट्रोल ही एस्टैब्लिश्ड द सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया, दैट इज सेबी, इन 1992। ओके, तो क्या हुआ 1992 में, क्या होता है, आपने वेब सीरीज देखी क्या 1992? हैव यू सीन द वेब सीरीज 1992, स्कैम 1992? ओके, आयुष ने देखी, किसी और ने? विशाल ने नहीं देखी, एनीबडी एल्स? वेदांत ने नहीं देखी, ओके। आयुष, यू हैव सीन? विनीत? वैष्णवी? उसकी रिंगटोन बहुत फेमस है ना, वो स्कैम की जो बैकग्राउंड म्यूजिक है, बीजीएम बहुत फेमस है वो, ओके। तो ये जो स्कैम हुआ था उसी वजह से ये जो सेबी है वो बनाया था गवर्नमेंट ने, ओके। ये जो शेयर मार्केट ने हर्षद मेहता की तरफ से जो घोटाला शुरू हो गया था, तो ये लोगों के ध्यान में आ गया, गवर्नमेंट के ध्यान में आ गया, तो उसको कंट्रोल करने के लिए, आगे कोई ऐसा ना कर सके, इसके लिए 1992 में सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया का एस्टेब्लिशमेंट हो गया, मतलब SEBI, बी आई मीन सेबी, ओके। तो ये वेब सीरीज जो है वो उस घोटाले पे आधारित है, ओके, स्कैम 1992। सो BSE मतलब, ओके, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज वाज कंप्यूटराइज्ड, ओके, उसको कंप्यूटराइज किया गया, जो शेयर मार्केट होता है उसको क्या किया, कंप्यूटराइज किया गया। ही गेव प्रायोरिटी टू रिमूव द स्पेक्ट्रम स्पेक्टर ऑफ रिसेशन, मतलब जो रिसेशन आया था, तो रिसेशन मतलब जो मंदी आ गई थी अर्थव्यवस्था में, उसको दूर करने के लिए उन्होंने प्रायोरिटी दे दी, ओके। तो ये सारी चीजें थी मनमोहन सिंह ने की 1991 में, मतलब उन्होंने लिबरलाइजेशन किया, प्राइवेटाइजेशन किया, प्राइवेट लोगों को बिजनेस के लिए परमिशन दी, देखे इन्वेस्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट के लिए परमिशन दी, ओके। तो हमारी जो सिचुएशन थी वो सुधारने के लिए स्टेप्स लिए, ये सब चीजें की, ओके। सो डू यू अंडरस्टैंड टिल नाउ अबाउट दिस? ओके, एनी डाउट एनीबडी? ओके, सो नेक्स्ट इज फॉरेन इन्वेस्टमेंट इन इंडिया ग्रू ड्यूरिंग फर्स्ट टेन्योर ऑफ डॉक्टर मनमोहन सिंह एज अ फाइनेंस मिनिस्टर। अभी देखिए पीवी नरसिम्हा राव क्या थे, प्राइम मिनिस्टर, उसके बाद उन्होंने डॉक्टर मनमोहन सिंह को फाइनेंस मिनिस्टर बनाया, और उन्होंने क्या किया, फिर रिफॉर्म्स किए, रेमिडीज लाई कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट को हम परमिशन देंगे। तो उनके पहले टेन्योर में क्या हुआ, फॉरेन इन्वेस्टमेंट इंडिया में बढ़ गए, मतलब लोगों को, बाहर के लोगों को पता चला, फॉरेन पीपल को, कि इंडिया में हम जाकर कंपनी एस्टेब्लिश कर सकते हैं और वहां पर बहुत ज्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं, ओके। तो उन्होंने इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर दिया। सो इंडिया कुड रिकवर द गोल्ड मॉर्गेज विथ बैंक ऑफ इंग्लैंड। हाँ, तो हमने जो बताया कि हमने हमारा जो लोन था वो गिरवी रखा था, उनको हमने तारण ठेवलं होतं, त्याला गहाण ठेवलं होतं मराठीमध्ये म्हटलं जातं, ओके। वो कहाँ पर रखा था, बँक ऑफ इंग्लंड में हम रखा था, जिस प्रकार हमारी रिजर्व बँक ऑफ इंडिया है वैसे बँक ऑफ इंग्लंड है इंग्लैंड में। तो हमने क्या किया, वो जो लोन था हमारा, गोल्ड था, उसको भी हमने छुड़ा लिया, क्योंकि हमारे पास पैसे आने शुरू हो गए, हमारे देश के पास पैसे आने शुरू हो गए रिफॉर्म के बाद धीरे धीरे, ओके। द गवर्नमेंट गॉट द सपोर्ट ऑफ कैपिटलिस्ट क्लास एज वेल एज मिडिल क्लास। तो गवर्नमेंट को क्या हुआ, कैपिटलिस्ट क्लास मतलब जिनके पास पैसा था देश में, उन्होंने देश को सपोर्ट करना शुरू किया, इंडस्ट्रीज शुरू की, तो रोजगार शुरू किया गवर्नमेंट को। मिडिल क्लास ने क्या किया,
उनको जो पैसे आते थे तो इनकम से इनकम टैक्स देना शुरू किया तो गवर्नमेंट को बड़ी राहत मिले। एज द गवर्नमेंट ओपन्ड अप टेलीकॉम सेक्टर, मोबाइल फोन सर्विस स्टार्टेड ऑल ओवर कंट्री। ओके, पहले क्या था इंडिया में, ऑल इंडिया रेडियो चल रहा था, सब कुछ BSNL था, गवर्नमेंट के हाथ में था। ओके, तो उसने वो टेलीकॉम सेक्टर प्राइवेट लोगों के लिए भी शुरू कर दिया। मतलब अभी प्राइवेट लोग आएंगे तो क्या करेंगे, वो भी मोबाइल सेवा करना शुरू करेंगे, देना शुरू करेंगे। तो इसकी वजह से हमारे देश में मोबाइल फोन सर्विसेज स्टार्टेड ऑल ओवर द कंट्री। डॉक्टर मनमोहन सिंह साइंस द एग्रीमेंट विथ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन एंड लॉन्च्ड द पॉलिसी ऑफ प्राइवेटाइजेशन, लिबरलाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन। याला LPG पॉलिसी ऐसा मतलब जाता है, याला म्हणजे लिबरलाइजेशन, पी म्हणजे प्राइवेटाइजेशन, जी म्हणजे ग्लोबलाइजेशन। ओके, सो डॉक्टर मनमोहन सिंह साइंड एग्रीमेंट विथ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। ये वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो है वो क्या करती है, जो दुनिया में व्यापार चलता है। ओके, ओके गाइस, सो गवर्नमेंट साइंड, मनमोहन सिंह साइंड एग्रीमेंट विद WTO वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन एंड लॉन्च द पॉलिसी ऑफ प्राइवेटाइजेशन, लिबरलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन। ओके, तो अभी ये वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन क्या है उसको हम देखेंगे। तो गाइस, आपको पता चला कि हमारे देश में क्या प्रॉब्लम आया था इकोनॉमिक, उसको सुधारने के लिए हमने क्या क्या उपाय किए, वो उपाय जब काम आने लगे तो उसके बाद देश में क्या क्या होना शुरू हो गया, उसके जो रिजल्ट है वो कैसे कैसे आने शुरू हुए, ये चीजें हमने देखी। तो यू गॉट इट, एवरीथिंग अबाउट इट? ओके, सो एनीबडी एल्स, एनीबडी हु डोंट अंडरस्टैंड और वांट टू आस्क एनीथिंग, विशाल, वैष्णवी, वेदांत, आयुष, विनीत। ओके आयुष एंड विशाल, वेदांत एंड व्हाट अबाउट वैष्णवी? ओके गुड, नाउ WTO क्या है हम देखते हैं, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन मतलब जागतिक व्यापार संगठन। इन 1995 इंडिया बिकम अ मेंबर ऑफ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, दैट इज WTO। जैसा WHO है ना अभी, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, उसी प्रकार WTO होता है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। सो द ऑर्गेनाइजेशन हैड द फॉलोइंग ऑब्जेक्टिव्स, ये जो ऑर्गेनाइजेशन एस्टेब्लिश है उसका ऑब्जेक्टिव क्या है वर्ल्ड में, उसका कार्य क्या है, उद्देश्य क्या है। तो उसका उद्देश्य है टू फ्री ट्रेड बिटवीन कंट्रीज, मतलब क्या, कंट्रीज में ट्रेड फ्री होना चाहिए। अगर कोई कंट्री किसी कंट्री पे सामान बेचना चाहे तो वो फ्री में होना चाहिए, फ्री में मतलब ज्यादा टैक्सेस नहीं लगाने चाहिए। ओके, टू पुट टू एन एंड टू ऑल डिस्क्रिमिनेटरी लॉज, मतलब क्या, किसी देश में अगर आप बाहर से माल आ रहा है तो बहुत ज्यादा उस पर टैक्स लगेगा। ओके, लेकिन उसी कंट्री जब दूसरे देश में माल बेचती है, गुड्स बेचती है, सामान बेचती है, उसको कम लगेगा, ऐसा नहीं होना चाहिए, ये डिस्क्रिमिनेटरी है। ओके, इससे क्या होगा, एक कंट्री का बहुत ज्यादा फायदा होगा तो दूसरे कंट्री का बहुत ज्यादा नुकसान होगा। तो उस पॉलिसीज जो है, जो रेस्ट्रिक्शंस है, जो लॉ है, उसको खत्म करना, टू एंड, दिस इज द ऑब्जेक्टिव। ओके, लॉज, रेस्ट्रिक्शंस एंड रूल्स एंड पॉलिसीज दैट आर हर्डल्स इन द वे ऑफ इंटरनेशनल फ्री ट्रेड। अभी ये इंटरनेशनल फ्री ट्रेड हो गए, उसमें जो हर्डल आ रहा है, उसके जो प्रॉब्लम आ रहा है, किसके वजह से, अगर कोई देश किसी कंट्री को रिस्ट्रिक्शंस लगा रहा है, रूल्स डिफरेंट है, पॉलिसीज गलत है, डिस्क्रिमिनेटरी पॉलिसीज है, तो उस सबको खत्म करना, जिसकी वजह से क्या होगा, जो ट्रेड है वर्ल्ड में वो फ्री हो पाएगा, अच्छे से हो पाएगा। ओके, मतलब कोई एक कंट्री अगर किसी और कंट्री को बहुत ज्यादा टैक्स लेने लगी तो क्या होगा, उसके प्रोडक्ट महंगे होंगे और उसके प्रोडक्ट कोई लेगा ही नहीं। ओके, तो उसको एक फ्री व्यापार कर नहीं सकते, फ्री ट्रेड कर नहीं सकते। ऑल्सो
what was another objective? And the objective was to regulate global trade with the help of formal multi-party mechanism. ओके और जो वर्ल्ड में ट्रेड हो रहा है उसको क्या करना, कंट्रोल करना, उसको रेगुलेट करना, उसके लिए क्या करना है, एक फॉर्मल मल्टी पार्टी मैकेनिज्म फॉर्म करना, मतलब सभी देश आकर एक प्रकार का मैकेनिज्म फॉर्म करना जिसकी वजह से ये जो हर्डल आ रहा है उसको खत्म किया जा सके और फ्री ट्रेड ग्लोबल में हो सके। जनरल एग्रीमेंट ऑन टैरिफ एंड ट्रेड दैट इज गैट एग्जिस्टेड एट इंटरनेशनल लेवल बिफोर द वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन कम इन टू बींग, मतलब वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो है WTO, उससे पहले एक अलग इंस्टीट्यूशन था, एक अलग ऑर्गेनाइजेशन थी वर्ल्ड वर्ल्ड लेवल पे, ग्लोबल लेवल पे, उसका नाम था गैट। ओके तो इट रेगुलेटेड कॉमर्स, मतलब ये जो गैट थी वो क्या करती थी, कॉमर्स जो चल रहे, व्यापार जो चल रहे उसको रेगुलेट करती थी। इन इंडिया देयर वेयर अपोज्ड एक्सट्रीम व्यूज अबाउट द वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। अभी इंडिया में क्या था, इंडिया का ये मतलब था कि इंडिया में जो लोग थे, जो पॉलिटिशियंस थे, उसमें बहुत ज्यादा वी कैन से एंगर था WTO को लेकर, मतलब वो कहते थे कि WTO हमें लेना नहीं चाहिए, उनकी मेंबरशिप हमने लेनी नहीं चाहिए, उनके लॉज हमने मानने नहीं चाहिए, अगर उनके लॉज हम मानेंगे तो क्या होगा, बाहर के लोग देश में आएंगे, उनका ही सामान बेचेंगे, अपने देश के जो सामान बनने वाले लोग हैं उनका सामान कोई लेगा नहीं, ऐसे ऐसे उनको लगता था। सो दैट्स वाई वर्ल्ड इन इंडिया देयर वॉज अपोज एंड एक्सट्रीम व्यूज अबाउट वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, येट इंडिया डिसाइडेड टू टेक इट्स मेंबरशिप। उसके बाद भी इंडिया की जो गवर्नमेंट है उसने सोचा कि नहीं, हमने वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की मेंबरशिप लेनी चाहिए क्योंकि उसके कुछ लॉज अच्छे हैं हमारे देश के लिए, हमारे एक्सपोर्ट के लिए। ओके द प्रोविजंस ऑफ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन आर रिगार्डिंग ग्रांट्स, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट, फॉरेन इन्वेस्टमेंट, एग्रीकल्चर, टेक्नोलॉजी एंड सर्विसेज। तो WTO क्या करता है, इन सब जो सेक्टर है, ग्रांट देना किसी को, पैसे देना, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट, फॉरेन एक्सचेंज, इन सबको देखता है, नजर रखता है, रेगुलेट करता है। दिस सेक्टर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, वाटर ट्रांसपोर्टेशन एंड एजुकेशन, हेल्थ रैपिडली कमर्शियलाइज्ड सिंस इंडिया बिकम अ मेंबर ऑफ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। ओके एज सून एज इंडिया बिकम द वर्ल्ड ट्रेड मेंबर ऑफ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, मेनी सेक्टर्स इन इंडिया दे कमर्शियलाइज्ड, मतलब उसमें प्राइवेट प्लेयर आ गए। ओके तो वो सेक्टर कौन से थे, इलेक्ट्रिसिटी थे, ओके वाटर ट्रांसपोर्टेशन था, एजुकेशन सिस्टम थी, प्राइवेट कॉलेजेस होने लगे, ओके इलेक्ट्रिसिटी भी हमें प्राइवेट प्लेयर से आने लगी देश में। सो एज पर वेरियस रिपोर्ट्स ऑफ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, इंडिया हैज मेड अ कंसिडरेबल इम्प्रूवमेंट इन डिफरेंट एरियाज लाइक रिडक्शन इन बिलो पॉवर्टी लाइन। ओके दरिद्र रेषा है ना, जो दारिद्र रेषेखालील लोक, तर त्यांना कमी करण्यासाठी भारताने इम्प्रूवमेंट केलेली आहे, पॉप्युलेशन में इम्प्रूवमेंट की है, मतलब कम की है, डिक्लाइन इन इन्फेंट मोर्टेलिटी, मतलब जो हमारे यहाँ भ्रूण हत्या होती है, गर्म में मार दिया जाता है, वो कम हो गई। अवेलेबिलिटी ऑफ फैसिलिटीज रिगार्डिंग ड्रिंकिंग वाटर एंड वेस्ट वाटर मैनेजमेंट, इसकी भी फैसिलिटी इंडिया में बढ़ गई। ये किसने बताया है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट ने बताया। इंडिया साइंड द साउथ एशियन, ओके गाइस हेलो, एम आई ऑडिबल टू एवरीवन, हेलो, ओके तो थोड़ा सा पोर्शन रह गए, हम वो खत्म करेंगे। ओके तो आप बने रहिए हमारे साथ। ओके तो ये सब कुछ हमने देखा, उसके बाद देखिए क्या हुआ, इंडिया साइंड अ साउथ एशियन प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट दैट इज सैप्टा इन शॉर्ट। साउथ एशियन कंट्रीज कौन कौन सी है, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, श्रीलंका, म्यांमार, ओके ये जो कंट्री है, ये सब कंट्री, चाइना। तो इन्होंने क्या किया, एक एग्रीमेंट साइन किया आपस में अलॉन्ग विद द लाइन्स ऑफ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। सो जो काम वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन दुनिया के लिए करती है, वही काम साप्टा जो है वो किस लिए करती है, साउथ एशियन कंट्रीज के लिए करती है। इंडिया रिमूव्ड द इम्पोर्ट रिस्ट्रिक्शंस ऑन सेवरल कमोडिटीज, ओके फॉर सार्क कंट्रीज। सार्क कंट्रीज आपको पता है, साउथ एशियन एसोसिएशन रीजनल कॉरपोरेशन, ये 7 से 8 मेंबर है इसमें, 7 से 8 मेंबर, ओके उन्होंने अपना एक ग्रुप बनाया है।
क्या किया, इंडिया ने इंपोर्ट करने पर रेस्ट्रिक्शंस उठा दी, ओके, ये कंट्रीज के लिए, मतलब अभी इस कंट्रीज के लिए कोई भी कहां से भी इंपोर्ट कर सकता है, एक्सपोर्ट कर सकता है। इंडिया ऑल्सो गेव डिस्काउंट ऑन इम्पोर्ट ड्यूटीज, ओके। अगर देश में कोई चीज अगर हम इम्पोर्ट करते हैं तो उसमें बहुत ज्यादा क्या होता था, बहुत ज्यादा ड्यूटी लगती थी, बहुत ज्यादा टैक्स लगता था। गवर्नमेंट ने क्या किया कि वो टैक्स कम कर दिया, ओके, डिस्काउंट दे दिया। इंडिया ओपन्ड अप द इंश्योरेंस सेक्टर टू प्राइवेट एंड फॉरेन इन्वेस्टमेंट। अभी जो इंश्योरेंस हम निकालते हैं, हेल्थ इंश्योरेंस, लाइफ इंश्योरेंस, LIC जो है ये गवर्नमेंट की कंपनी, लेकिन LIC के बाद भी और बहुत सारे इंश्योरेंस कंपनीज अब आ गए हैं देश में। तो ये क्या हुआ, ये सब इंडिया ने उस वक्त खोल दिया, उसमें फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी उस सेक्टर में आ गई है, ओके। सो इन दिस वे वी हैव लर्न अबाउट द जर्नी ऑफ इंडियाज इकोनॉमी। तो हमने क्या दिया डिटेल में कि इंडिया की इकोनॉमी की जर्नी कैसे कैसे आगे बढ़ी, और आज का जो मॉडर्न इंडिया है वो कैसे था पहले, और उस वो आज ऐसा कैसे हो गया, ये हमने देखा। वी हैव कम अ लॉन्ग वे फ्रॉम मिक्स्ड इकोनॉमी टू ग्लोबलाइजेशन, ओके। इन द नेक्स्ट चैप्टर वी आर गोइंग टू स्टडी इंडियाज प्रोग्रेस इन अदर फील्ड्स, ओके। सो गाइस दिस वाज ऑल अबाउट योर फोर्थ लेसन, आई थिंक फोर्थ इज ना, यस यस फोर्थ लेसन, इंडियन इकोनॉमी, ओके। सो हियर इज द टेक्स्ट एक्सरसाइज फॉर यू, आई विल पोस्ट दिस एक्सरसाइज एंड यू हैव टू राइट इट डाउन एंड यू हैव टू पोस्ट ऑन गूगल क्लासरूम, ओके गाइज। So guys, do you understand everything for today's lecture? How was the today's class? Was it interesting or was it boring? Was it informative, knowledgeable or not? Hello? Okay guys, so guys I will just post exercise over there and your duty is to complete it, okay? So check Google Classroom. Okay Vishal, good night everybody. Now you can leave the class. Vineet, you can leave the class.